लेट्स सी व्हाट आई इन ए ट्रेन। सो सुबह सुबह हमने हमारा दिन शुरू किया ये ग्रीन मटर से। उसके बाद हमने खाया ये रबड़ी जो बहुत टेस्टी था। उसके बाद हमने खाया ये दाल मूंग और लंच में हमने खाया फ्राइड राइस और बॉइल्ड एग्स। और इवनिंग को एक अमेजिंग सा नैप लेने के बाद हमने किया हमारा इवनिंग स्नैक जहाँ पे था चिप्स और माजा। उसके बाद घर पहुंचते ही हमने किया हमारा डिनर जहाँ पे था फ्राइड राइस और चिकन। So that's it for today. I hope you like it. If you like it, don't forget to subscribe my channel. Bye.